वेलकम टू जिग्नास किचन। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं मेथी के मुठिया। ये ड्राई मुठिया है जो हम लोंधिया की सब्जी या फिर बैगन की सब्जी जिसमें यूज करते हैं। तो देखिए हमें इसके लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। हमने इसके लिए लिया है गेहूं का मोटा वाला आटा, जिसे हम लड्डू का आटा भी बोलते हैं, सूजी, रवा, बेसन आटा, मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, अजवाइन, शक्कर, नमक, हींग, दाना जीरा पाउडर, दही, तेल, अदरक और मिर्ची की पेस्ट, मेथी की भाजी बारीक चॉप की हुई, और हमें चाहिए तिल। अभी सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम ये मेथी की जो बारीक चॉप की हुई भाजी है उसको एक बाउल में डाल देंगे। उसके अंदर हम तेल डालेंगे। ये अदरक मिर्ची का पेस्ट डाल देंगे। दही डालेंगे, शक्कर डालेंगे, मिर्ची पाउडर, दाना जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, हींग, तिल, अजवाइन। अजवाइन थोड़ा ज़्यादा डालेंगे, ये मुठिया में अजवाइन ज़्यादा अच्छा लगता है। सॉल्ट टेस्ट के हिसाब से मिक्स कर देंगे। यह आटा हमें ढीला नहीं रखना है, थोड़ा ठीक ही रखना है, क्योंकि ये मुठिया आप स्टोर कर सकते हैं। कम से कम आप 8 से 10 दिन के लिए इसको स्टोर करके टी टाइम स्नैक्स में भी खा सकते हैं। इवन इसे आप जो लिलवा आती है उसकी सब्जी, लिलवा और मुठिया की सब्जी भी बहुत अच्छी लगती है। बैगन की सब्जी में, वाल और बैगन की सब्जी में भी ये मुठिया अच्छा लगता है। बेसिकली ये ऊंधिया में बहुत अच्छा लगता है। बेसन का आटा, रवा और लास्ट में हम ये गेहूं का जो मोटा वाला आटा है वो डालेंगे। अगर फ्रेंड्स आपके पास ये गेहूं का बड़ा वाला आटा नहीं है तो आप गेहूं का नॉर्मल आटा डाल सकते हैं, लेकिन फिर आपको उसकी क्वांटिटी में आधा आटा और आधा सूजी ऐसे लेना पड़ेगा। अभी देखिए इसमें जो पानी छूट रहा है, हमारा मोस्टली आटा वो पानी में ही गूंथ लेंगे हम। फिर अगर हमें ज़रूरत पड़ेगी तो हम थोड़ा ही पानी डाल के इसका आटा गूंदेंगे। अभी देखिए फ्रेंड्स हमारा आटा हो गया है। हम इसे साइड में रख देंगे और उतने में हम पहले तेल गैस पे गर्म करने के लिए छोड़ देंगे तलने के लिए। और ये तेल हो रहा है तब तक हमें क्या करना है, इसकी मुठिया बनाना है। मुठिया आप ना गोल भी बना सकते हैं, लंबे भी बना सकते हैं, आपको जो शेप पसंद है वैसे बना सकते हैं। लेकिन गोल मुठिया बनाएंगे ना तो तलने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है, क्योंकि वो अंदर से पकने में टाइम लगता है। मैं अभी गोल वाला मुठिया नहीं बना रही हूँ, मैं आपको ये थोड़ा ही मुठिया तल के बता रही हूँ। देखिए हमने आटा गूंदने में पानी का थोड़ा भी इस्तेमाल नहीं किया है। इसके अंदर जो पानी छूटा उससे ही हमारा आटा हो गया। थोड़ा आटा डाल के देखते हैं, ऊपर आ गया तो समझने का हमारा मुठिया का आटा हो गया। हाँ, आ गया है। तो हम अभी तेल में ये मुठिया एक एक करके डाल देंगे। इसे हमें स्लो गैस पे तलना है और तेल बहुत ज्यादा नहीं आना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, आपका मुठिया ऊपर से लाल हो जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो उसको सिम पे हमें फ्राई करना है और अंदर से अच्छे से उसको पकने देना है। अगर आप हेल्थ कॉन्शियस है तो आप इसको डीप फ्राई करने की जगह आप इसे बेक भी कर सकते हैं। थोड़ा बेकिंग सोडा डालने के बाद आप उसको माइक्रोवेव ओवन में 180 डिग्री पे 15 मिनट्स के लिए रख देंगे तो वो बेक हो जाएगा। देखिए इसका कलर थोड़ा थोड़ा चेंज हो गया है।
लेकिन अभी भी कच्चा ही है, एकदम अच्छे से फ्राई नहीं हुए। वो थोड़े फ्राई हो जाएंगे तो लाइट हो जाएंगे और ऊपर आ जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, थोड़े लाइट हो गए हैं, कलर भी मुठिया का चेंज हो गया है। थोड़े क्रैक्स भी दिख रहे हैं, मतलब अपने मुठिया अभी फ्राई होके रेडी है। तो मैं इसे अभी निकाल दूंगी। हम टिश्यू पे निकालेंगे तो जो एक्सेस ऑयल है वो भी मुठिया से निकल जाएगा। ये मुठिया टेस्ट में बहुत अच्छा लगता है, थोड़ा खट्टा, थोड़ा मीठा, सॉल्टी, स्पाइसी। तो हो गए हमारी ये मेथी के मुठिया। इसे ना हम सर्विंग बाउल में निकाल देंगे। तो रेडी है फ्रेंड्स हमारी ये मेथी का मुठिया। आप ज़रूर मेरी ये रेसिपी एक बार ट्राई कीजिए, बनाइए, और आपको अच्छी लगे तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और लाइक करना मत भूलिए। हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।